पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश की वजह से फीडर ट्रिप करने से कई शहरों में बिजली की आंख मचोली जारी है। जमेरात को लाहौर में 100 किलोमीटर फी घंटा आंधी के बाद बारिश से 565 से जायद फीडर्स ट्रिप कर गए। फैसलाबाद में बारिश के बायस 150 फीडर ट्रिप कर गए। के इस्लामाबाद में बारिश के बाद 80% से जायद फीडर्स पर बिजली बहाल है। गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, कामोनकी, हाफिजाबाद, सियालकोट और वजीराबाद के इलाके भी बिजली से मुतासिर हैं। चकवाल, जहलम और भावलनगर में भी बारिश हुई। इसके अलावा मियांवाली में मूसलाधार बारिश और सालाबारी हुई, जबकि सरगोदा में घर की दीवार गिरने से एक शख्स जाँ बहक और 4 बच्चे जख्मी हुए।